दोस्तों, हर सुबह किसान अपनी प्यारी गाय को बड़े प्यार से चारा खिलाता। गाय भी खुश होकर चारा खाती। एक दिन किसान बीमार हो गया। वो बाहर नहीं आया। गाय खुद दरवाजे तक आई और जोर जोर से किसान को बुलाने लगी। और जब किसान फिर भी नहीं निकला तो गाय ने अपने आईफोन से हॉस्पिटल को कॉल कर दिया। जब किसान अस्पताल पहुंचा तो डॉक्टर बोले, समय पर लाए हो, नहीं तो देर हो जाती। लेकिन गाय और किसान तो अभी भी दुखी हैं, क्योंकि इनकी कहानी को किसी ने लाइक और सब्सक्राइब ही नहीं किया।